नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ऑल अबाउट मेडिसिन में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दवाइयों की संपूर्ण जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम बात करेंगे एलेक्स सिरप के बारे में। आप में से बहुत सारे लोगों ने एलेक्स सिरप का नाम सुना होगा और बहुत लोगों ने इसको यूज़ भी किया होगा। एलेक्स मेडिसिन का ब्रांड नेम है और ब्रांड नेम डॉक्टर और एरिया के अकॉर्डिंग अलग अलग हो सकता है। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं एलेक्स सिरप के यूज़ के बारे में। तो एलेक्स सिरप का यूज़ डॉक्टर सूखी खांसी, जुकाम, गले में जलन होना और सांस के संबंधित प्रॉब्लम में यूज़ किया जाता है। तो हम बात कर लेते हैं एलेक्स की डोज के बारे में। एलेक्स सिरप की डोज डॉक्टर 10 से 15 ml प्रतिदिन 2 से 3 बार प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन डोज पेशेंट की कंडीशन और उम्र पर डिपेंड करता है, इसलिए बिना डॉक्टर की सलाह सेल्फ मेडिकेशन मत करें। तो दोस्तों बात कर लेते हैं एलेक्स के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। एलेक्स के साइड इफ़ेक्ट हैं नींद आना, चक्कर आना, पेट दर्द या गैस, एलर्जी या स्किन पे चकत्ते पड़ जाना, खुजली होना और सिर दर्द, ये इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर आपको ऐसी कोई दिक्कत हो तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। बात कर लेते हैं इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन के बारे में। अगर किसी को गंभीर जिगर या गुर्दों की समस्या है तो डॉक्टर की सलाह के बिना मेडिसिन ना लें। अगर कोई गर्भवती महिला है और छोटा बच्चा है तो डॉक्टर की सलाह के बिना उसे ये मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए।